टाइटैनिक हादसे के बाद सिर्फ 3 फर्स्ट क्लास पैसेंजर ही क्यों अपनी पूंछ हिला पाए। सोचिए, वो शानदार टाइटैनिक, उसके डेक ऐशो आराम की निशानी। लेकिन जब मुसीबत आई तो सिर्फ इंसान ही नहीं, 3 लाड प्यार से पले कुत्ते भी बर्फीले पानी से जूझे। एक छोटा कुत्ता तो कंबल में लिपटा हुआ था, उसे बच्चा समझकर लाइफ बोट में सुरक्षित ले जाया गया। ये नन्हे बचे हुए कोई मामूली पैसेंजर नहीं थे, बल्कि फर्स्ट क्लास के कुत्ते थे, जिनकी बहादुरी की कहानी आज भी दिल को छू जाती है। तो अगली बार जब आप टाइटैनिक के बारे में सुने तो इन छोटे लेकिन ताकतवर जीवों को भी याद रखिएगा। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आया हो तो कृपया वीडियो पर कमेंट करें।